हाय दोस्त, वही सोनू सर्फ, ठीक है। गाड़ी चेंज हुआ है, शक्ल नहीं। तो भाई हमने पिछले वीडियो में बताया था कि जिस दिन हम फेरी नहीं निकलेंगे उस दिन का हम वजह बताएंगे, क्या वजह था जो हम आज फेरी नहीं निकले, ठीक है। तो जैसे ही हमने सुबह पे गाड़ी निकाला तो पानी पड़ने लगा, तो हम फेरी नहीं निकल पाए, ठीक है। और कुछ बैकअप में काम था तो इसके वजह से। और अभी जो गाड़ी देख रहे हैं चेंज है, ठीक है। कंपनी सेम है, कंपनी दोनों TVS का ही है, बस फ़र्क है कि उसको लूना बुलाते हैं और इसको अपाची, ठीक है दोस्त। तो अभी हम निकल चुके हैं घर के लिए, ठीक है। और अभी हमारे पटना से, तो मेरे ब्लॉग में बने रहिए, ठीक है। धन्यवाद। जय भीम, जय संविधान।